हे आज मैंने अमेज़न से मंगाया है एक और पार्सल। जैसे कि आप वीडियो में देख के समझ ही गए होंगे। ये मंगाया है मैंने एक कीबोर्ड जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा और इसका यूज़ करके मैं काम करने के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। सबसे पहले मुझे मिले इसमें कुछ कागजात और एक गारंटी कार्ड। इसको रखते हैं साइड में और फिर हम करते हैं कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। OMG, जस्ट लुकिंग लाइक अ वाओ। मुझे ये देखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा और ये आता है ब्लैक एंड व्हाइट कलर कॉम्बिनेशन के साथ। चलो फिर इसका यूज करके देखते हैं। पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा। ये वही माउस है जिसे मैंने अमेज़न से मंगाया था। अगर आपने इसकी वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाकर देखो। अगर बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की तो इसकी क्वालिटी ओके है। अब यार 579 रुपए में आप क्या ही लोगे। 1 ईयर की गारंटी भी है साथ में। आप 500-600 में कीबोर्ड लेना चाहते हो तो ये सजेस्ट करूंगी मैं।